हे गाइस, ट्रैवल यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी इनेबल कर दीजिए। इससे ये होगा कि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं डालूंगा सबसे पहले आपको मिल पाएगी और आप इन वीडियो को मजा ले पाएंगे। तो गाइस, मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉय और ये है आप सभी का फेवरेट आरसी टैंक। तो काफ़ी ज़्यादा व्यूवर्स की डिमांड आ रही थी कि आरसी टैंक के ऊपर वीडियो बनाओ, तो गाइस मैं आपके लिए आऊँ बहुत ही शानदार आरसी टैंक और ये है हमारे आर्मी वाला टैंक, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो गाइस काफ़ी अच्छा है, आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा इस वीडियो में। ठीक है, ये सारी चीज़ें 360 रोटेटिंग टर्नेट है और लाइट म्यूजिक टू ओपन द की, लाइट म्यूजिक के लिए बटन दिया गया है गाइस, तो आप इसको यहाँ से ओपन कर सकते हैं। बाकी नीचे दिया गया है कि इसमें बैटरीज लगेंगी और ये वाली भी बैटरीज इसमें लगेगी। तो गाइस इसकी जो कीमत है वो है 450 रुपीज़ और इसे मैंने परचेज़ किया ऑफलाइन मार्केट से। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं और साथ में ये आपको 3 साल से ऊपर के बच्चे के लिए, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है। तो जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और फिर करेंगे टेस्टिंग। तो इसे करते हैं ओपन यहाँ से और निकालते हैं अपने टैंक को। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले मिलता है बैटरीज और ये है चार्जर इसका, जिससे कि ये चार्ज होगा। ये है हमारा टैंक और ये है बैटरी। तो पहले इसको ओपन करके देख लेते हैं। तो गाइस ये है चार्जर और ये है इसकी बैटरी, क्योंकि हमें इसमें डालनी है। और इसको करते हैं यहाँ से ओपन। देखिए कई सारे पेचेस लगे हुए हैं इसके अंदर, तो पहले ओपन कर लेता हूँ फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइस ये सारा कंटेंट मिलता है आपको बॉक्स के अंदर और आपको मिलता है एक टैंक, ये है रिमोट कंट्रोल, चार्जर और ये है हमारी बैटरी। तो ये इसके बारे में बता रहा था कि ये रोटेटिंग होता है, जैसे कि देखिए अब रोटेट हो रहा है और ये भी एडजस्टेबल है। आप इसे नीचे कर सकते हैं, ऊपर कर सकते हैं। ठीक है, इसको रोटेट करके आप सामने कर लीजिए, इधर कर लीजिए, इधर कर लीजिए, इधर कर लीजिए, जिधर मर्जी करना है आपको कर सकते हैं। ठीक है, तो ये एक रोटेटिंग चीज़ है इसका, बहुत ही इंटरेस्टिंग। और ये जो बटन है यहाँ से ये ऑन ऑफ का स्विच है इसका। तो इसमें डालेंगी बैटरीज जो कि है ये वाली। तो इसमें डालते हैं फटाफट बैटरीज, उसके फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसकी टेस्टिंग करके। तो गाइस रेडी हो गया है हमारा टैंक और डल गई है इसमें भी बैटरी। तो जल्दी से करते हैं इसको ऑन। तो हम करते हैं यहाँ से ऑन। वाओ, तो गाइस चलिए इसको लेके आते हैं आउटडोर में। अब फिर देखते हैं कि किस तरह की इसकी परफॉर्मेंस है और हमें कितना मज़ा आने वाला है।
तो गाइज आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसे यूजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू एंड बाय बाय।